नाजरीन, हाल ही में सोशल मीडिया पर एक तस्वीर गर्दिश कर रही है जिसमें देखा जा सकता है कि भारतीय अदाकार अमिताभ बच्चन मोटरसाइकिल पर सवार हैं, जिस पर आम आवाम का खासा रद्दअमल सामने आ रहा है और कहा जा रहा है कि अमिताभ बच्चन की सारी जायदाद बिक जाने के बायस वो मोटरसाइकिल पर घूमने पे मजबूर हैं। नाजरीन, जबकि हकीकत इसके बिल्कुल बरक्स है। भारत के शहर मुंबई में ट्रैफिक ज़्यादा होने की वजह से अमिताभ बच्चन ने मोटरसाइकिल सवार से लिफ्ट हासिल की और बर वक्त अपने शूटिंग सेट पर पहुंचे, जिस पर उन्होंने इंस्टाग्राम पर तस्वीर शेयर की और उस मोटरसाइकिल सवार का शुक्रिया भी अदा किया।